Students, today we will learn how can we calculate theoretically the value of lambda maximum for the given compound from the known data. So these rules were given by scientists, so they are known as by their name Woodward Fieser rules for calculating lambda maximum in conjugated diene's, triene's and polyene's. So carbon carbon double bond wale compound jide diene's vich do double bonds ne, triene's ten double bonds ne, polyene's us to zyada double bonds hon, we can calculate the value for lambda maximum. So before knowing that, we had to understand certain terms. For example, homoannular diene. Homoannular diene is a cyclic diene in which two bonds, two double bonds are lying within the ring. Like in this compound, within the benzene ring, there are two double bonds and they are conjugated to each other. Means double bond, single bond, the pair double bond. So this is conjugated double bond. Double, single, double, alternate double, single bonds, the system of it. So this is known as homoannular diene. If the two bonds, they are lying in two different rings, then it is known as heteroannular diene. For example, in this biphenyl, in which one double bond is in this ring and second double bond is in the neighboring ring. Then comes endocyclic double bond. If the double bond is present inside the ring, for example, in this case, this is endocyclic double bond present within the ring. And this is known as exocyclic double bond extending outwards from the one corner or one edge of the, from one corner of the ring. So ring toh bar valun project kar rahe hai, that is known as exocyclic double bond. So four terms we learnt are homoannular dienes, same ring de vich double bond, heteroannular in two different rings double bonds, and endocyclic double bond present within the ring, and exocyclic double bond present outside the ring, so which is projecting away from the ring from one of its carbons. Then comes certain rules given by Woodward and Fieser for calculating the value of lambda maximum. So एक बटा डबल बॉन्ड वाला सिस्टम है जिहड़ा, उहदे लई जिहड़ी बेसिक वैल्यू दित्ती हुंदी है उहनूं असीं पेरेंट वैल्यू कहांगे. सो इट डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ द कॉन्जुगेटेड डाईन. सो किहड़ी हो सकदी है, फर्स्ट इज जिहड़ी पेरेंट वैल्यूज दसणियां कि हुंदियां ने. सो फॉर डिफरेंट सिस्टम्स, फॉर एग्जाम्पल फॉर ए साइक्लिक कॉन्जुगेटेड डाईन, ए साइक्लिक मीन स्ट्रेट चेन वाला जिहड़ा कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, डबल सिंगल डबल. सो मिनिमम तीन कार्बनस वो चाहिए ही ने, डबल लई दो कार्बनस, फिर एक होर सिंगल लई फोर कार्बन चाहिए. सो दैट इज़ नोन एज ए साइक्लिक कॉन्जुगेटेड डाईन. ये वैल्यू दिती हुई है, दैट इज़ 217 नैनोमीटर्स ए साइक्लिक, 217 नैनोमीटर्स स्ट्रेट चेन पी है जी. तो दैन सैकेंड इज़ होमोएनुलर कॉन्जुगेटेड डाईन, कि जे किसी रिंग के अंदर ही दो डबल बॉन्ड्स पे है तो वो असी पेरेंट वैल्यू नू साइन करांगे 253 नैनोमीटर्स. सो 253 फॉर होमोएनुलर डाईन सिस्टम. दैन कम्स हैट्रोएनुलर कॉन्जुगेटेड डाईन. सो हैट्रोएनुलर लई वैल्यू है, इट इज़ क्लोज टू ए साइक्लिक कॉन्जुगेटेड, 217 से 214 है. सो 214 नैनोमीटर्स फॉर, दिस इज फॉर हैट्रोएनुलर कॉन्जुगेटेड डाईन. दैन we add certain values to the groups attached to certain other features present within the molecule, to ohde layi increments add karde hain. kede kede layi chahide increments, each alkyl substituent, ke je CH3 ja C2H5 group lagya hoya ohde layi, or ring residue. ring residue da matlab ke je double bond to double bond tak jithe jaane hain system te, फिर उस तो फालतू पार्ट है जोड़ा रिंग का, जो उन्होंने कट ऑफ कर दिए तो उन्होंने रिंग रेजिड्यू कहोंगे कि रिंग का पार्ट है. विल सी लेटर ऑन, बट द वैल्यू फॉर दिस अल्काइल सब्सटेंट और रिंग रेजिड्यू इज 5 नैनोमीटर्स. सो एक ग्रुप लग्या हुआ अल्काइल ग्रुप या फिर रिंग का कोई पार्ट है गया, कार्बन कार्बन बॉन्ड डबल बॉन्ड तो बाद कट ऑफ करना पैंदा है उन्होंने जुड़िया हुआ जे, तो 5 नैनोमीटर्स.
देन कम्स एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड, जे रिंग तो बाहर वालों एक कॉर्नर तो बाहर वालों प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो हम आप एक्सोसाइक्लिक कहने हैं। और एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड अगेन वी विल एड 5 नैनोमीटर्स, है ना, जिमें ए साइक्लिक हो 217 नैनोमीटर दे विच, जे एक सी एच थ्री लग्या हुआ तो 5 नैनोमीटर्स एड करांगे, जे एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड रिंग वाले सिस्टम से है तो 5 नैनोमीटर एड करांगे। दैन ईच डबल बॉन्ड एक्सटेंडिंग कॉन्जुगेशन, कि सपोज सिस्टम के पहले 2 डबल बॉन्ड वाला कॉन्जुगेटड सिस्टम से सी एच 2 डबल बॉन्ड सी एच सिंगल बॉन्ड सी एच डबल बॉन्ड सी एच 2, तो उस तो बाद भी फिर सिंगल बॉन्ड सी एच डबल बॉन्ड सी एच 2 फिर जो उन्होंने एड करते हैं। दिस मीनस नाउ देर आर 3 बॉन्ड्स इन द सिस्टम एंड 1 एक्स्ट्रा डबल बॉन्ड हैज़ बीन एडड, सो दैट इज़ नोन एज एक्सटेंशन ऑफ कॉन्जुगेशन, एक्सटेंडिंग कॉन्जुगेशन। ये वैल्यू होंगी है 30 नैनोमीटर्स, फॉर दिस विल एड इनक्रीमेंट इक्वल टू 30 नैनोमीटर्स। सो कदे कदे लई एक तो जो कोई ग्रुप लगे हल्का ही ग्रुप या रिंग रेजिड्यू है या एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है या फिर कोई डबल बॉन्ड 2 नालों वध गिनती च हो गए 3 डबल बॉन्ड हो गए तो 30 ऐड करोगे, जे 2 होर टोटल 4 डबल बॉन्ड्स ने तो तुसी 2 होर डबल बॉन्ड्स लई 2 तो बेसिक स्ट्रक्चर च हैगी है तो 2 डबल बॉन्ड एक्सटेंड करनगे कॉन्जुगेशन तो 30 फॉर ईच फिर 60 ऐड करोगे, जे 5 डबल बॉन्ड वाला सिस्टम है तो 3 बारी 30 30 ऐड करोगे। ओके दैन इज वैल्यू सर्टन वैल्यूज फॉर ऑक्सोक्रोम्स, वैसे ऑक्सोक्रोम्स वाला घट ही दिता जाता सिस्टम, ये तुसी याद रखोगे OR या CLBR, बस इन्ना की करना है। CLBR ग्रुप लग्या हुए तो उन्होंने 5 नैनोमीटर ऐड करते हैं, OHOR कोई ग्रुप लग्या हुआ तो इथोक्सी है ना अलकोक्सी ग्रुप है, कोई मिथोक्सी इथोक्सी कोई ग्रुप है OCH3 OC2H5 6 नैनोमीटर ऐड करते हैं। सो दिस इज द टेबल फॉर पेरेंट वैल्यूज, टेबल फॉर इनक्रीमेंट्स एंड दिस इज द वैल्यू वी विल एड फॉर प्रेजेंस ऑफ ऑक्सोक्रोम, 2 वैल्यूज याद रखनी है, बाकी दिया तुसी एग्जाम के नेड़े देखी जाओ उदो कर लवेंगे। ओके नाउ द फर्स्ट एग्जाम्पल गिवन, एग्जाम्पल्स करके ही पता लगना है। नाउ दिस इज द सिस्टम गिवन, आ दिता हुआ बेटा अपन सी एच थ्री सी एच डबल बॉन्ड सी एच डबल बॉन्ड तो डबल बॉन्ड, जो अभी सिस्टम आपका सिलेक्ट करना वी विल स्टार्ट फ्रॉम द कार्बन अटैच टू डबल बॉन्ड, इतों तो लैके अपना सिस्टम है जोड़ा इट एक्सटेंड्स अप टू दिस, दिस इज़ आवर कॉन्जुगेटेड डाईन, इन्ना सिस्टम हो गया। हूँ इस तो अगे जिस तरह 2 CH3 ग्रुप्स ने, एक आ सी एच थ्री ग्रुप है दोनों साइड से एक आ है, दिस मीनस नाउ देर आर 2 अल्काइल ग्रुप्स जिद इनक्रीमेंट जोड़ना है। पहला तो स्ट्रेट चेन वाला है, ये साइकिलिक सिस्टम है, स्ट्रेट चेन सिस्टम है, सो विल गिव पेरेंट वैल्यू इक्वल टू 217 नैनोमीटर्स। 217 के फिर तुम 2 अल्काइल ग्रुप्स लगे हुए हैं, सो यू विल एड 5 नैनोमीटर्स फॉर ईच अल्काइल ग्रुप, तो ये 10 होर एड कर दोगे सो यू विल गेट 217 + 10, सो द वैल्यू गिवन इज दिस मच, कि 217 होगी पेरेंट वैल्यू। पेरेंट वैल्यू फॉर ए साइक्लिक कॉन्जुगेटेड सिस्टम ये देते 217, 2 अल्काइल ग्रुप्स ने उधर असी ऐड करता 2 × 5 = 10, द वैल्यू इज 227, दिस मीन्स द गिवन कंपाउंड शुड एब्जॉर्ब एट 227 नैनोमीटर, सो दिस इज थ्योरेटिकल वैल्यू, सो इट मे वेरी विद इन सर्टन लिमिट्स, 2-4 नैनोमीटर का कोई फर्क हो सकता है। सो दिस इज फॉर द गिवन कंपाउंड, है ना, वैल्यू इस तरह कैलकुलेट की थी। दैन द नैक्सट कंपाउंड गिवन इज दिस, ओके आ दिता हुआ है ना दिस वन, ये असी जज करने की कोशिश करिए कि पहला तो पेरेंट वैल्यू कि असाइन करिए, दिस इज होमो एनुलर डाईन सिस्टम कॉन्जुगेटेड सिस्टम, तो ये 253, सो यू विल गिव 253 फॉर इट्स पेरेंट वैल्यू। दैन अल्काइल रेजिड्यू देखने लिए आप सिस्टम को कट ऑफ करना होंगे, है ना, आ सिस्टम है साडा जितों तो एक्सटेंड कर रहे हैं, इन्हें असी कट ऑफ कर लिया, कितों कट ऑफ किया, एक तो रिंग का पार्ट कट करना पे, है ना, इनू अलग करने लिए आ कट करना पे, एक आ 2 अल्काइल ग्रुप्स भी एक्सट्रा लगे हुए हैं,
So you'll add for two alkyl groups 2 into 5, 10 for alkyl groups and 10 for ring residues. होर तो कुछ नहीं इंक्रीमेंट दोन इन्हों ग्रुप्स लिए इंक्रीमेंट दो रिंग रेसिड्यू एंड टू अल्काइल ग्रुप्स देर इज डबल बॉन्ड भी दो ही ने होर एक्स्ट्रा नहीं है या फिर कोई एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड भी नहीं है है ना सो द वैल्यू शुड बी 273 लेट्स सी कि किन्नी कैलकुलेट की है दिस इज 253 एंड फॉर टू अल्काइल सब्सटेंस द वैल्यू इज 10 टू रिंग रेसिड्यूज द वैल्यू इज इस तरह कट करके दिखाया हुआ बेटा दो अल्काइल ग्रुप्स ने ते दो रिंग रेसिड्यूज ने सो बेसिक थिंग इज कि आ जिहड़ा सिस्टम है इत्थों तों इत्थों तक जांदा है इहनूं बाकी जिहड़ी फालतू दीआं चीज़ां कट्टणियां ने पार्ट्स ऑफ द रिंग सो दीज आर टू रिंग रेसिड्यूज रिमेनिंग पार्ट ऑफ द रिंग ओके नाउ लेट्स गो टू द नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर दिस नाउ दिस टाइम दिस इज हैट्रो एनुलर रिंग सिस्टम दो रिंग्स दे विच अलग अलग बॉन्ड पिया होया हैट्रोएनुलर रिंग सिस्टम लिए पेरेंट वैल्यू होंगी 214 सो यूल गिव 214 फॉर एज द पेरेंट वैल्यू नाल लाइन लिखोगे पेरेंट वैल्यू फॉर हैट्रोएनुलर डाई इन सिस्टम 214 दैन नो एक्सट्रा डबल बॉन्ड कोई एक्सटेंशन नहीं है कोई है ना कॉन्जुगेशन की क्योंकि दो ही बॉन्ड ने बाकी रिंग रेसिड्यूज देखिए सिस्टम इन्ने पार्ट में सानू इन्ना मतलब का सिस्टम है इनू बाकी सिस्टम अलग करने इतों कट्टोंगे इतों कट्टोंगे एंड यूल गिव कट हेयर सो नाउ देर आर फोर रिंग रेसिड्यूज लई तुसी 20 ऐड करोगे 5 इंटू 4 यूल ऐड 20 नैनोमीटर्स दैन कोई एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड नहीं है क्योंकि अंदर ही दोनों प्रेजेंट ने सो नथिंग एल्स इज टू बी एडेड कोई कंजुगेशन नहीं एक्सटेंड हुई हुई सो द वैल्यू शुड बी 234 ऐड होके आती है ऑब्जर्व सो दिस इज 234 द एक्सपेरिमेंटल वैल्यू जी कहते 236 आती है ऑब्जर्व वैल्यू सो इट इज क्वाइट क्लोज टू द ऑब्जर्व वैल्यू ओके दैन कम्स द नेक्स्ट सिस्टम इट इज दिस एदली देखिए तो नाउ दिस इज अगेन दोनों डबल बॉन्ड्स अलग अलग रिंग्स के पिछ पाए हुए हैं सो आ साडा रिक्वायर्ड सिस्टम है ठीक है सो इनू बाकी चीज़ों ना कट ऑफ कर दिए फालतू कार्बनस ना इतों कट करोंगे इतों करोंगे इतों करोंगे सो नाउ देर आर थ्री रिंग रेसिड्यूज पेरेंट वैल्यू फॉर हैट्रो एनुलर सिस्टम इज 214 214 होगी वैल्यू दैन थ्री रिंग रेसिड्यूज लई 15 ऐड करोंगे 15 is to be added and nothing else होर तो कुछ भी नहीं exocyclic double bond हैगा so this bond is exocyclic double bond क्योंकि इस ring दे if I say about this ring कि इस ring दे एक edge तो बाहर project कर रहा this is exocyclic double bond so this time you are going to add 5 nanometers for one exocyclic double bond so let's see value दिती हुई है दी the value given is it is this 214 hogi parent value 3 ring residues li hogi 15 nanometers and 5 nanometers for one exocyclic double bond so you have to look for the exocyclic hun ede ch beta hega kyunki is formula te paya hoya ring de r double bond exocyclic double bond hai is to pehli example jehdi apa kiti si ode ch nahi si kyunki itthe separated si आ जो डबल बॉन्ड है वह रिंग नालों सिंगल बॉन्ड नाल सैपरेटड है सो इतने ये एक्सोसाइक्लिक नहीं सी ओके नाउ लेट्स गो टू द नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल इन दिस केस हूँ ओपन चेन सिस्टम हो गया है डबल बॉन्ड्स वाला ओपन चेन सिस्टम है इन्ना सिस्टम है साडा दो डबल बॉन्ड्स वाला नाउ दिस टाइम द वैल्यू वुड बी फॉर ए साइक्लिक ओपन चेन सिस्टम 217 सो ये वैल्यू दोगे इस सिस्टम लिए 217 पेरेंट वैल्यू दैन रिंग रेजिड्यूज एक इतों कट करोंगे एक इतों कट करोंगे पार्ट दो रिंग रेजिड्यूज हो गए तो यू विल ऐड 10 मोर राइट सो द वैल्यू शुड बी एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड राइट दिस इज एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड दिस इज प्रेजेंट ऑन वन एज ऑफ दिस रिंग
फाइव वो ऐड हो गया भैया, सो दैट हैज़ बिन एडेड, सो द वैल्यू कम्स आउट टू बी, दिस इज़ वन पेरेंट वैल्यू 217, दो रिंग रेसिड्यूज 10, वन एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड 5, सो द कैलकुलेटेड वैल्यू कम्स आउट टू बी 232. नाउ लेट्स सी टू द नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर दिस. नाउ इट्स वेरी कन्फ्यूजिंग, इट इज प्रेजेंस ऑफ होमो एनुलर एज वेल एज हैट्रो एनुलर सिस्टम. जो बेटा यह कॉम्पीटिशन दे विच हों दोनों सिस्टम ही, हुण असी एनू कंसिडर करिए हैट्रो एनुलर सिस्टम बनता है, या इस नू कंसिडर करिए अगेन इट इज़ हैट्रो एनुलर सिस्टम, बट इफ वी कंसिडर दिस रिंग दिस इज़ होमो एनुलर सिस्टम, सो वी विल प्रैफर द हायर वैल्यू फॉर होमो एनुलर. सो एनू कंसिडर करांगे असी, दिस इज़ आवर पेरेंट सिस्टम है ना, सो पेरेंट वैल्यू ये देनी है 253 वैल्यू होगी पेरेंट वैल्यू. दैन देर आर टू मोर डबल बॉन्ड्स, क्योंकि आ सिस्टम तो हो गया साडा पेरेंट सिस्टम, इतों तक डबल बॉन्ड्स वाला, दिस इज़ पेरेंट सिस्टम. नाउ लैट सी वैदर दीज डबल बॉन्ड्स आर कॉन्जुगेटड और नॉट. जे तो सिंगल बॉन्ड ना सैपरेट होया, जिस तरह दिस इज़ कॉन्जुगेटड, आ वाला भी डबल तो बाद सिंगल है फिर डबल आता है, सो अगेन दिस इज़ कॉन्जुगेटड. सो नाउ सिस्टम हैज़ बिन एक्सटेंडेड बाय टू डबल बॉन्ड्स. तो हूँ असी कही कि साडा सिस्टम कितों तो कितने तक पिया हुआ, जे उन्होंने मार्क करना हो, इट्स अप टू दिस. हूँ इन्ना सिस्टम हो गया साडा है ना डबल बॉन्ड दे इनकलूडिंग, तो यू असी बाकी स्ट्रक्चर तो कट ऑफ करना, तो वी हैड टू कट फ्रॉम दिस साइड, इतों कट करना पो, इतों कट करना पो, इतों करना पो, इतों करना पो, इतों करना पो. सो काउंटिंग 1, 1, 2, 3, 4, 5 रिंग रेजिड्यूज, 253 वैल्यू पेरेंट वैल्यू, 5 रिंग रेजिड्यूज ले यू विल ऐड 25 इनक्रीमेंटल वैल्यू. तो उस तो बाद बेटा देर आर टू डबल बॉन्ड्स एक्सटेंडिंग कॉन्जुगेशन 30 × 2 = 60 नैनोमीटर्स ऐड करना पैना, जिहड़े आ दो डबल बॉन्ड्स एक्सटेंड कर रहे कॉन्जुगेशन, सो 60 ये हो गया. दैन एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड्स देखिए किन्ने हैं, एक तो आ हैगा है ना विद रिस्पैक्ट टू दिस रिंग, दिस इज एस रिंग दे हिसाब नाल दिस इज़ एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड, तो एस रिंग दे हिसाब नाल दिस इज़ एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड दो, तो तीजी एस रिंग दे हिसाब नाल दिस इज़ एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड, ये मतलब तीन डबल बॉन्ड्स है जोड़े एक्सोसाइक्लिक है, किड़े जोड़ा एस कॉर्नर तो पही है कार्बन, ये आह एस कार्बन लई आह जे आ रिंग कंसिडर कर लें, सो 3 एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड्स, तो रिंग रेसिड्यू 5 सीगे लेट्स सी, तो 2 डबल बॉन्ड एक्सटेंडिंग कॉन्जुगेशन है, लेट्स सी कि कितना कैलकुलेट किया हुआ, पेरेंट वैल्यू दिती हुई है दैट इज 253, 5 रिंग रेसिड्यूज लई 25, 3 एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड्स लई 15, दैन डबल बॉन्ड्स 2 डबल बॉन्ड्स एक्सटेंडिंग कॉन्जुगेशन 2 × 30 = 60. सो द टोटल वैल्यू कम्स आउट टू बी 353. सो इस तरह कैलकुलेट कर रहे हैं. दैन कमिंग टू द नैक्सट एग्जाम्पल, हाँ देखो आ सिस्टम दिता हुआ, दिस इज़ द स्ट्रक्चर, तो ये इफ वी से दिस इज़ आवर पेरेंट डाइईन सिस्टम, दो डबल बॉन्ड वाला हो गया, तो इन्ना पेरेंट डाइईन सिस्टम से, पर अगला भी डबल बॉन्ड है जोड़ा तीजा ऐड हो गया, तो हूँ सिस्टम इतों तक हो गया कॉन्जुगेटेड सिस्टम, दो देर इज एक्सटेंशन ऑफ कॉन्जुगेशन बाय 1 डबल बॉन्ड, सो 30 ये ऐड करेंगे, पहला पेरेंट वैल्यू कितनी देंगे 217 प्लस 30 फॉर एक्सटेंशन ऑफ कॉन्जुगेशन एंड 2 मिथाइल ग्रुप से का पिया एक आ पिया साइड से राइट, सो तीन चीज़ा ही ऐड हो गई, सो की ऐड होया हुआ 217, 2 अलकाइल सब्सटेंट्स प्लस डबल बॉन्ड एक्सटेंडिंग कॉन्जुगेशन 30 ये है, सो द टोटल वैल्यू कम्स आउट टू बी 257. ओके दैन कमिंग टू द नैक्सट एग्जाम्पल, आ हो गया ये बचे ओपन चेन सिस्टम हो गया है ना, ओपन चेन सिस्टम हो गया आह, तो ये वैल्यू होगी 217, तो दो अलकाइल ग्रुप्स हो गए, एक आ हो गया, एक आ हो गया, इथाइल हो गया, एक मिथाइल हो गया,
सो 10 ये हो गए तो दो रिंग रेजिड्यूज आएंगे आ सिस्टम नूं अलग करन लई एक इत्थों डबल बॉन्ड वाले सिस्टम दो रिंग रेजिड्यूज सो वी हैड टू रिंग रेजिड्यूज टू अलकाइल सब्सटेंस 10 उहदे लई ते 10 हो गए रिंग रेजिड्यूज लई ठीक है 217 प्लस 10 प्लस 10 एंड 1 एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड आ रिंग दे हिसाब नाल पहला डबल बॉन्ड है जिहड़ा दैट इज़ एक्सोसाइक्लिक क्योंकि एक कार्बन ते एक एज ते पिया होया सो दिस इज़ एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड विच एक ए ऐड करना सो 217 प्लस 10 फॉर टू अल्काइल ग्रुप प्लस 10 फॉर टू रिंग रेजिड्यूज प्लस 5 फॉर एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड टोटल वैल्यू आ गई 242 ओके नेक्स्ट गो टू द नेक्स्ट एग्जाम्पल हुण इहदे लई देखिए दिस इज अगेन होमो एनुलर सिस्टम 253 पेरेंट वैल्यू दैन 1 डबल बॉन्ड एक्सटेंडिंग कॉन्जुगेशन क्योंकि सिंगल नाल ही होया हुआ सैपरेटिव सिस्टम तो सो दिस डबल बॉन्ड इज एक्सटेंडिंग कॉन्जुगेशन इहदे लई 30 हो जूगा वैसे टोटल सिस्टम अपना हुण हो गया इन्ना इत्थों तक तो इहनू सैपरेट करना फ्रॉम हेयर रिंग रेजिड्यू कट ऑफ करन लई फ्रॉम हेयर एंड हेयर 4 रिंग रेजिड्यूज सो वील हैव टू कट इट फ्रॉम 4 प्लेसिस इतों तो इतों सो 20 ये हो गया 4 रिंग रेजिड्यूज 253 प्लस 20 तो एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड्स किन्ने होंगे सो 1 इज दिस एस रिंग के हिसाब नाल ये एज ते पिया होया दैन विद रिस्पैक्ट टू दिस रिंग दिस इज़ एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड क्योंकि ये एस एज ते पिया होया रिंग दे बाहर नूं जा रहा आ रिंग दे एज तो बाहर नूं जा रहा देर आर टू एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड्स टू बॉन्ड्स लई 5 इंटू 2 मतलब दो लई 5 5 कॉन्ट्रीब्यूशन है सो दिस विल बी एडेड ओके दैन कमिंग टू द 1.8 ये आप कर चुके हुए हैं ये आप कर चुके हुए हैं ओके दैन यू विल कैलकुलेट दीज वैल्यूज फॉर दीज स्ट्रक्चर्स ये बेटा तुसी आपे करोगे यू विल कैलकुलेट फॉर दिस दिस इज ओपन चेन सिस्टम सेकंड इज दिस थर्ड इज दिस एंड फोर्थ इज दिस ये तुसी अपने आप कैलकुलेट करनी है तो वो वैल्यूज तुसी दसोगे किनिया होगी सो दिस इज ऑल फॉर टुडे